एक सोल्डरिंग मशीन हो हाँ और आप सोल्डरिंग मशीन खरीदना चाहते हो लेकिन आपके पास उतने पैसे नहीं हैं हाँ और आप सोच रहे हैं घर पर ही आसान तरीके से सोल्डरिंग मशीन कैसे बनाएं। अरे हाँ भाई हाँ। तो आप सही वीडियो पे आए हो। तो हेलो गाइस, मेरे और एक न्यू वीडियो पे आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है प्रसन्नजीत और आप देख रहे हैं मून जेड एक्स टीवी। तो इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक सोल्डरिंग मशीन और सोल्डरिंग मशीन बनाने के लिए सिर्फ दो चीजों की जरूरत है। पहला ये पेंसिल और दूसरा है एक बैटरी जो आप सबके घर में है। और इस वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर से करना क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो इस चैनल पे मिलती रहती है। तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर से करना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।